बहुत अच्छे लोग हैं। अभी एक तो आगे की तरफ जुटाइए। फर्स्ट राउंड खत्म होने वाला है। फर्स्ट राउंड खत्म हो चुका है। सेकंड राउंड स्टार्ट हो चुका है। बहुत अच्छा शाबाश। तो ग्रुप को तोड़िए, ग्रुप में ना दौड़े, धीरे धीरे इस तरफ काटने की कोशिश कीजिए। शाबाश, बहुत अच्छा, शाबाश। बहुत अच्छे लोग हैं। शाबाश। अभी एक तो आगे की तरफ जुटाइए। फर्स्ट राउंड खत्म होने वाला है। फर्स्ट राउंड खत्म हो चुका है। सेकंड राउंड स्टार्ट हो चुका है। शाबाश, बहुत अच्छा, शाबाश। तो ग्रुप को तोड़िए, ग्रुप में ना दौड़े, धीरे धीरे इस तरफ काटने की कोशिश कीजिए। शाबाश, बहुत अच्छा, शाबाश। दोस्त बाहर कैसे आ गए आप? बाहर कैसे आ गए? भगा दिया? नहीं, हमको खुद आ गए? अच्छा, ग्राउंड में पानी भरा हुआ है क्या भाई? बिठा ले, पानी भरा हुआ है, पानी पूरा भरा हुआ है। ये देख लो भाई, बच्चों के हाल देख लो। ये पूरे डॉक्यूमेंट्स भीग गए भाई के, और ये भाई खुद ही बाहर आ गए। बहुत अच्छे लोग हैं। शाबाश। अभी एक तो आगे की तरफ जुटाइए। फर्स्ट राउंड खत्म होने वाला है। फर्स्ट राउंड खत्म हो चुका है। सेकंड राउंड स्टार्ट हो चुका है। शाबाश, बहुत अच्छा, शाबाश। तो ग्रुप को तोड़िए, ग्रुप में ना दौड़े, धीरे धीरे इस तरफ काटने की कोशिश कीजिए। शाबाश, बहुत अच्छा, शाबाश। हो यहाँ पर पूरा मेला लगा हुआ है भर्ती का, जितना भी देखो यहाँ पर है। मैंने आपको पहले ही बोला था, आप जो है पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर दीजिए, क्योंकि अभी मैं सारा कुछ मैं अभी बताऊंगा। एक बच्चे से पूछ के बताऊंगा कि कितना टाइम दे रहे हैं, कितना ले रहे हैं। अभी बस यहाँ एंट्री हो रही है, हाइट में भी देखूंगा कितने निकाल रहे हैं। बस जितना हो सके आप चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।